लेकिन आज हम आपको ये बताएंगे कि कैसे मोटे मुनाफे के लालच में ये जहरीले कफ सिरप आपके घर तक पहुंचाए जाते हैं। पहले इन जहरीले कफ सिरप से जुड़ा एक जरूरी अपडेट जान लीजिए, क्योंकि कोल्ड-ड्रिफ्ट के बाद मध्य प्रदेश में 2 और कफ सिरप हैं जिन्हें बैन कर दिया गया है। जांच रिपोर्ट के बाद जब कोल्ड-ड्रिफ्ट को बैन किया गया तो ये लगा कि समस्या सिर्फ इसी एक कफ सिरप तक सीमित है, लेकिन अब जांच में पता चला है कि 2 और कफ सिरप हैं जिनमें खतरनाक केमिकल हैं, जिसके बाद मध्य प्रदेश में इन्हें भी बैन कर दिया गया। बच्चों की लगातार हो रही मौत के बाद कई दवाओं के सैंपल जांच के लिए भेजे गए हैं, जिनकी रिपोर्ट्स अब आ रही हैं, जिससे पता चला है कि कोल्ड-ड्रिफ्ट के अलावा कुछ और दवाओं में खतरनाक केमिकल मौजूद थे, जिसके बाद री-लाइफ और रेस्पिरेश TR कफ सिरप पर भी प्रतिबंध लगाया गया है। ये दोनों कफ सिरप गुजरात में बनाए गए। इन दोनों कफ सिरप में भी खतरनाक केमिकल मिला है, यानी तय सीमा से ज्यादा डाई एथिलीन ग्लाइकोल यहां पर पाया गया है।